बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में अब की। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की वीडियो पहले से मुख्तलिफ होने वाली है। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं होंडा CG 125 2022 मॉडल। तो देखेंगे इसमें क्या चेंजेस आए हैं, रिव्यू देंगे आपको, तो रोड पे लेके जाएंगे, पिक चेक करेंगे इसके। बाकी जो मेन बाज़ार जो चेंजेस नज़र आ रहे हैं वो आपको दिखाते हैं। बाकी तो इसकी अभी सिनेमैटिक शॉट्स भी आपको दिखाऊंगा, लेकिन अभी आपको मेन चीज़ें दिखाता हूँ। आपको पता पट्टी तो लाजमी चेंज होनी है, वरना पता नहीं चलेगा 2022 मॉडल है, 21 मॉडल है। तो सबसे पहले ये चेंज किया गया है, इसके गियर बॉक्स में ज़रा डिज़ाइन चेंज किया गया है। बाकी कार्बोरेटर वगैरह चेंज किया गया, वो फिर आपको सिनेमैटिक शॉट्स में आपको शो हो जाएगा। उसमें इन्होंने इसलिए कार्बोरेटर चेंज किया ताकि पेट्रोल कम कंज्यूम करे, कंजम्पशन इसकी कम हो जाएगी। बाकी आपको इसकी साउंड टेस्ट भी कराते हैं हम, तो फिर चलते हैं। चेंजेस वगैरह मैंने आपको बता दिए थे, 55 चेंजेस हैं। अब हम आपको 55 चेंजेस नहीं दिखा सकते, क्योंकि इंटीरियर में जो चेंजेस थे तकरीबन वो दिखाने की कोशिश किया। आपने सिनेमैटिक शॉट भी देखी है, बाकी इंटीरियर के हम खोल कर नहीं दिखा सकते, मैकेनिक खोल सकता है। तो साउंड टेस्ट कराते हैं आप, इसमें 125 जाना ही साउंड की वजह से जाता है। आवाज़ आती बंदे को पता चल जाता 125 आ रहा है, तो उसका साउंड चेक करते हैं। ड्राइव लेते हैं, आप चेक करते हैं इसकी पिक कैसी है, तो रोड पे चलते हैं।
हम रिव्यू के लिए रोड पे आ चुके हैं। तो अभी ये रनिंग में है तो अलाउ नहीं है इसको भगाना, फिर भी हम आपको दिखाने के लिए थोड़ी सी भगा लेंगे। चेक ये अभी तो आपने अब इसका फुल रिव्यू देख लिया है, टेस्ट ड्राइव भी ले आए हैं। टेस्ट ड्राइव में बेसिकली 60 से ऊपर इसलिए नहीं ले गए क्योंकि अभी रनिंग में है, अभी अलाउ नहीं है। भाई का भाई 1.5 लाख से ऊपर खर्चा हुआ, वो कह रहा है यार अभी तो आराम से चलाओ, मेहरबानी करो। तो इसकी प्राइस जो है 152 है, रजिस्ट्रेशन के साथ मेरा ख्याल है 156 या 157 पड़ जाएगी आपको। तो दूसरा मैं आपको ये रिव्यूज़ दूँगी, मेरे क्या ओपिनियन है। मेरा ओपिनियन ये है कि पर्सनली पूछा तो मुझे पुराने मॉडल ज़्यादा पसंद है। तो बात पुराने मॉडल की नहीं है, इसकी देखें किक को देख लें आप। एक आप 125 की किक मारे, ऐसा लगता है आप सीढ़ी की किक मारे हैं। पहले 125 की किक मारते हुए जान निकल जाती थी बंदे की। दूसरा जो आवाज़ थी वो भी पुराने की अपनी मज़े की वॉइस थी। बाकी पिक वगैरह इसकी अच्छी है। दूसरा पेट्रोल जो है ना ये कम पीती है पुराने मॉडल से। तो उम्मीद करता हूँ आपको रिव्यू अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो डोंट फॉरगेट टू